हेलो किसान मित्रों, ये है VSC शक्ति 130 DA। अभी हमारा किसान चला रहा है, देख सकते हैं ट्रैक्टर की लुक। 13 HP का ये ट्रैक्टर है। चलिए हम ट्रैक्टर को मोड़ते हैं। ये किसान भाई ने रिवर्स में डाल दिया है। अभी ट्रैक्टर को घुमा रहे हैं, देख सकते हैं इस तरह से इस ट्रैक्टर को मोड़ा जाता है। ट्रैक्टर को मोड़ लिया है। अभी ये ट्रैक्टर आगे चलाने के लिए रेडी हो चुका है। अभी ये गियर डाल दिए दूसरे में, अभी ये चल पड़ा है आगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।